बाइक में डिस्क ब्रेक कैसे काम करता है? क्या आप जानते हैं कि आपकी बाइक के डिस्क ब्रेक आपको सुरक्षित रखने में कैसे मदद करते हैं? आइए समझते हैं। डिस्क ब्रेक घर्षण के सिद्धांत पर काम करते हैं। जब आप ब्रेक लीवर दबाते हैं, तो ब्रेक पैड एक रोटेटिंग डिस्क पर दबाव डालते हैं, जिससे बाइक की गति कम हो जाती है। यह ऊर्जा का रूपांतरण है। गतिज ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदला जाता है। यही कारण है कि ब्रेक लगाने के बाद डिस्क गर्म हो जाती है। डिस्क ब्रेक सिस्टम में मुख्य रूप से ब्रेक डिस्क, ब्रेक कैलिपर, ब्रेक पैड और ब्रेक लीवर होते हैं। ब्रेक लीवर को दबाने पर कैलिपर ब्रेक पैड को डिस्क पर दबाता है। ब्रेक पैड उच्च घर्षण सामग्री से बने होते हैं जो डिस्क को पकड़ते हैं। कैलिपर में पिस्टन होते हैं जो ब्रेक पैड को धकेलते हैं। जब आप ब्रेक लीवर खींचते हैं, तो ब्रेक फ्लूइड कैलिपर तक पहुंचता है। यह फ्लूइड पिस्टन को धकेलता है, जिससे ब्रेक पैड डिस्क पर दबाव डालते हैं। यह घर्षण पहिए की गति को धीमा कर देता है, जिससे आपकी बाइक रुक जाती है। डिस्क ब्रेक ड्रम ब्रेक की तुलना में अधिक प्रभावी होते हैं, क्योंकि वे बेहतर तरीके से गर्मी को नष्ट करते हैं। अब आप जान गए हैं कि डिस्क ब्रेक कैसे काम करते हैं। अपनी बाइक के ब्रेक को नियमित रूप से जांचें और सुनिश्चित करें कि वे अच्छी स्थिति में हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही और उपयोगी वीडियो देख सकें। अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं।